बस हरकतें मेरी मार खाने वाली हैं, पर मुझे मारेगा कौन? चाबी खो दी मैंने। नहीं खोई नहीं है, मतलब गाड़ी के अंदर लॉक हो गया है। और अब मैं परेशान हूँ बहुत ज़्यादा। मेरी परेशानी आप लोग देख सकते हैं। मैं इतने परेशान हूँ कि मोशी हंसी आ रही है। अपने आप पर गुस्सा भी आ रहा है, पर गुस्सा करके करूँ क्या? कुछ मिलना तो है ना। बुलाया और मैंने, गाड़ी का गेट खोलेगा, जब वो चाबी मिलेगी फिर मैं घर जाऊँगा।